योग, आयुर्वेद और नेचुरोपैथी के बारे में जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए महादेव योगी यूट्यूब चैनल को और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए। नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी मुद्रा है लिंग मुद्रा। जानेंगे लिंग मुद्रा किस प्रकार से लगाई जाती है, क्या क्या इसके लाभ है और ये किसे करनी चाहिए किसे नहीं करनी चाहिए, इसके बारे में डिटेल्स में जानकारी लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले देखते हैं लिंग मुद्रा किस प्रकार से लगाई जाती है। हमारे जो ये दोनों हाथ है, आपको एक एक उंगली को इस प्रकार से फंसाते हुए जाना है। अंगूठा इस प्रकार से सीधा रहेगा। इस मुद्रा का आकार लिंग की तरह हो जाता है, इसीलिए इसको लिंग मुद्रा कहा जाता है। इस मुद्रा के अभ्यास से हमारे शरीर में गर्मी बढ़ती है। कफनाशक ये मुद्रा है, लेकिन पित्त प्रकृति जिन लोगों की है उनको इसका अभ्यास बिल्कुल नहीं करना चाहिए। 18 साल से ऊपर वाले पुरुष इसका अभ्यास कर सकते हैं और महिलाओं में जिनका मासिक धर्म शुरू हुआ है वे महिलाएं इस मुद्रा का अभ्यास कर सकती है। बस महिलाओं को ध्यान रखना है कि जब भी पीरियड्स आ जाए तो शुरू के जो 4 से 5 दिन होते हैं उस समय इस मुद्रा का अभ्यास नहीं करना है। इसके अलावा आप इस मुद्रा का अभ्यास कर सकते हैं। 10 से 15 मिनट आप इस मुद्रा का अभ्यास कर सकते हैं। इससे शरीर में गर्मी बढ़ जाती है। अगर इस मुद्रा का आप अभ्यास करते हुए ये मुद्रा अगर ऐसे लगाएंगे और साथ में ओम चांटिंग करेंगे तो काफ़ी अच्छा है। उद्गीत प्राणायाम करते रहिए इस मुद्रा को लगा के, या सिंपल प्राणायाम कीजिए, अंतरकुंभक कीजिए। सांस को अंदर भर के रोक के रखिए, यथाशक्ति रोकिए, उसके बाद आराम से बाहर छोड़िए। तो अंतरकुंभक प्राणायाम के साथ अगर ये मुद्रा करते हैं तो और भी ज़्यादा लाभदायक होती है। इस मुद्रा के अभ्यास से नज़ला, सर्दी जुकाम, खांसी, पुराने से पुरानी खांसी क्यों ना हो वह भी ठीक हो जाती है। कफ प्रकृति दूर हो जाती है। मोटापा कम होने लगता है। तो वेट लूज करने में भी ये मुद्रा काफ़ी लाभदायक है। लो ब्लड प्रेशर में भी ये मुद्रा काफ़ी लाभ पहुंचाने वाली होती है। यह मुद्रा पौरुष शक्ति को बढ़ाती है। यह मुद्रा शरीर को आकर्षित बनाती है। इस मुद्रा के अभ्यास से मानसिक और आध्यात्मिक शांति मिलती है, मानसिक आध्यात्मिक विकास होता है। तो काफ़ी लाभदायक मुद्रा है ये। शरीर में गर्मी ज़्यादा ना बढ़े इसलिए आपको इस मुद्रा करने से पहले थोड़ा सा पानी पीना चाहिए और उसके बाद इस मुद्रा का। इसी के साथ साथ फेफड़ों से संबंधित सारी समस्याओं में ये मुद्रा काफ़ी लाभ पहुंचाने वाली होती है। गर्मी के दिनों में इस मुद्रा का अभ्यास थोड़ा सा कम करें, सर्दी के दिनों में आप इस मुद्रा का अभ्यास कर सकते हैं। तो ये थी कुछ जानकारी लिंग मुद्रा के बारे में। लिंग मुद्रा के क्या क्या फ़ायदे हैं, किसे करनी चाहिए किसे नहीं करनी चाहिए, इसके बारे में। इसी प्रकार से और जानकारी के लिए, योग, आयुर्वेद और नेचुरोपैथी की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद।